Welcome to my channel, The Classroom. So I think all of you have completed your project successfully. I have got many reviews regarding my videos and I'm really glad that my videos are helping you making your project. Okay, and I'm thankful to all the subscribers and all my viewers who are supporting me and watching my videos, subscribing to my channel. Okay, but now we are going to move towards the theory portion, right? Practically, we have completed the project work and all, but our paper are always in theory. So we should be having that theory practice, right? When you are writing the programs in IDLE, then you can use the trial and error method. Agar ye nahi hua, to ye try kar lete hain. But in your paper, in your examinations, you can't do that. So we are going to do a theory practice and basically, I'm going to start with Python programming. Okay, we'll be starting with the Python programming. And the first kind of practice that we are going to do is output prediction questions. See, when you are able to predict the outputs for any of the questions, then you are clearing all your concepts. Fine. So, one after another, we'll be taking the questions and we'll be solving them all. Right. So let's not waste any time and let's get started. Okay, so here comes the first question. देखो, मैं ये एक वीडियो में नहीं निपटाने वाली क्योंकि बहुत सारे questions होंगे, right? And I have taken the easier questions right now. Easy से लेके, moderate से लेके, difficult question, हम तीनों type के question करेंगे. And basically I have started with Python pandas. But as you all know, पांडास आने से पहले नंपाई आना बहुत जरूरी है. सो हियर इज अवर फर्स्ट क्वेश्चन ऑन नंपाई. राइट, फर्स्ट ऑफ ऑल, एज यू ऑल नो दैट व्हाट वी आर डूइंग हियर इज वी आर इंपोर्टिंग नंपाई. राइट, इंपोर्ट क्यों करते हैं नंपाई को? क्योंकि मुझे नंपाई के सारे फंक्शनैलिटीज यूज करने हैं एंड मैंने उसे पेट नेम दे दिया है एनपी. ठीक है, देन आई एम क्रिएटिंग टू लिस्ट. ये जो दो लिस्ट है, ठीक है, जब भी कुछ भी चीज बना रहे हो तब, as I always say that whenever you are making any variable or whenever you are making any lists or dictionaries or any data structure, what you have to do is you have to create the boxes for them. Let's say this is list 1 and this is list 2. Okay, both of this list are having 4 elements each. So let's give here 4 elements of each list. So I'm having 1, 2, 3, 4 in L1 and 5, 6, 7, 8 in L2. Fine. Then what I'm doing is, I am converting this list to an array. ठीक है? np.array. इसमें मैं convert कर रही हूँ, दोनों list को लगा रही हूँ. Now, one thing to notice over here is, what I have done here is, I have written np.array, right? np.array into bracket and in the square brackets, I have added L1 and L2. देखो, अब इसके साथ साथ आपके एरर डिटेक्टिंग प्रॉब्लम भी सॉल्व होंगे. अगर यहाँ पे मैंने ये स्क्वायर ब्रैकेट्स नहीं दिए होते, देन दिस वुड हैव क्रिएटेड अ एरर. राइट, क्यों? क्योंकि ये दूसरा जो हमारा पैरामीटर है वो पाइथन क्या समझेगा, दैट दिस इज द डेटा टाइप, और उसे ऐसा कोई डेटा टाइप मिलेगा ही नहीं. राइट, so that is the reason that we are adding here the square brackets which are very important. After that we are printing this numpy array. So देखो, what would be the output here? Basically square bracket के अंदर these both lists will get printed. ठीक है, this is how the output of this program will occur. See, सिर्फ आउटपुट ऐसे ही रटे रटाए नहीं करने हैं, मैं आपको आउटपुट के साथ साथ कंसेप्ट भी समझाती जाऊंगी. सो आपका पूरा जो पांडास का पार्ट है वो क्लियर हो जाए, सो दैट यू डोंट हैव टू सी दैट पार्ट अगेन. राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन, विल मूव टूवर्ड्स अवर नेक्स्ट क्वेश्चन एंड हियर इज अवर नेक्स्ट क्वेश्चन. फाइन, वॉट इट इज दैट वी आर इम्पोर्टिंग नंपाई एज ऑलवेज. We are arranging. Okay, now here we have created our array directly and we are arranging two. We are using the arrange function. First thing to notice here is arrange ka spelling jo hai wo double R wala nahi hai.
It is ARANGE. Okay. Other thing to notice कि ये जो np.arrange function है उसमें कौन कौन से parameters होते हैं. तीन parameters दिए तो हैं, but ये parameters क्या specify कर रहे हैं? So they are specifying the start value कि कहाँ से array बनाना शुरू करना है, stop value कहाँ तक जाना है, and step value कितने जो elements को skip करना है. ठीक है. So here, see over here, it is giving us the start value of 2, stop value of 7 and step value of 2. Fine. So we are printing the array over here. So let us see, agar hamare paas ye step value nahi hota. Let's say, agar ye step value abhi nahi hota. We are just having np.arrange and into this arrange hamare paas sirf 2, 7 hai. Toh iska output kya hota? इसका आउटपुट होगा 2, 3, 4, 5, 6. 7 विल नॉट बी इंक्लूडेड इन द आउटपुट. व्हाई? बिकॉज 7 इज एक्सक्लूसिव. हमारा जो स्टॉपिंग पॉइंट होता है दैट इज ऑलवेज एक्सक्लूसिव एक्सेप्ट इन सम एक्सेप्शनल केसेस. ओके, सो दिस वुड हैव बीन अवर आउटपुट अगर स्टेप वैल्यू नहीं होता. अब स्टेप वैल्यू है यहाँ पे, तो क्या करना है? हर एक सेकेंड एलिमेंट हमें प्रिंट करना है. वी हैव टू स्किप वन एलिमेंट. ओके, हर एक दूसरा एलिमेंट प्रिंट करना है. सो द आउटपुट विल बी 2, 4, 6. व्हाई? 2 तो प्रिंट होना है क्योंकि वो स्टार्टिंग वैल्यू है. आफ्टर दैट स्किप होके कौन सा अब दूसरा एलिमेंट कौन सा है? हर एक सेकेंड एलिमेंट. तो एक स्किप होके जो दूसरा है वो प्रिंट होगा, फिर एक स्किप होके जो दूसरा है वो प्रिंट होगा. राइट? सो दिस इज हाउ द अरेंज फंक्शन इज वर्किंग. अब क्या दिया हुआ है? अब दिया हुआ है एरे इनटू इक्वल्स टू 2. नाउ दिस इज द कंसेप्ट ऑफ क्लास 11th शॉर्ट हैंड टेक्निक. इसका मतलब क्या होता है? अरे इक्वल्स टू अरे इनटू 2. वन थिंग टू नोटिस ओवर हियर इज क्योंकि हमारा नंपाई एरे है इसीलिए मैथमेटिकल ऑपरेशन पॉसिबल होंगे. अगर ये जो अरे है, ठीक है, अरे वन, ये जो मेरा वेरिएबल है इसमें अगर मैं ये लिस्ट स्टोर करती, ठीक है, फर्स्ट हमारा आउटपुट ये है. अगर मैं यहाँ पे लिस्ट स्टोर करती सपोज, ठीक है, तो क्या होता अगर मैं अरे वन इंटू टू करती तो? So this would have become 1, 2, 3, 1, 2, 3. List में multiplication मतलब होता है repetition, right? But in arrays multiplication means arithmetic multiplication, मतलब वो जो maths वाला multiplication होता है. तो अब हमारा array one में here it is array one. Array one में हमारी क्या values हैं? 2, 4 and 6. अब ये 2, 4 and 6 multiplied by 2, मतलब हर एक जो एलिमेंट है, ठीक है, उससे मल्टीप्लाई हो जाएगा 2. सो द आंसर वुड बी 2 2s are 4, 4 2s are 8 and 6 2s are 12. दिस वुड बी अवर सेकेंड आउटपुट. ठीक है, ये हो गया हमारा सेकेंड आउटपुट. 2, 4, 6 था हमारा फर्स्ट आउटपुट. नाउ देयर इज सम मोर कोड लेफ्ट. प्रिंट अरे वन. नाउ दिस इज द कंसेप्ट ऑफ स्लाइसिंग ऑफ नंपाई अरेज. ठीक है, स्लाइसिंग फंक्शन क्या करता है? वेन एवर आई एम राइटिंग समथिंग लाइक दिस देन व्हाट डज दिस मीन्स इज यहाँ पे हम स्टार्ट वैल्यू देंगे, यहाँ हम स्टॉप वैल्यू देंगे, यहां हम स्टेप वैल्यू देंगे. ठीक है, अब स्टार्ट वैल्यू एंड स्टॉप वैल्यू कुछ भी नहीं है. सो इट मींस दैट स्टार्टिंग से स्टार्ट हो रहा है एंड एंडिंग तक जाएगा. स्टेप वैल्यू है -1. इसका मतलब है कि हमारा जो अरे है वो उल्टे से ट्रावर्स हो रहा है. ओके, इट इज ट्रावर्सिंग फ्रॉम द लास्ट एलिमेंट. नाउ सी,
हमारे पास इंडेक्सिंग का जो कंसेप्ट है, व्हेनेवर वी आर मेकिंग एनी अरेज, ओके, यहाँ पे सपोज कर लो दैट आई एम हैविंग 1, 2, 3, 4, तो ये अरेज को इंटरनली एड्रेसेस मिल जाते हैं, उन एड्रेस को हम इंडेक्स बोलते हैं, राइट. इंडेक्स में क्या होता है, ये जीरो से स्टार्ट होता है हमेशा, इंडेक्स 0, 1, 2, 3, ओके. एंड व्हाटएवर द इंडेक्सेस, पॉजिटिव इंडेक्सेस ऐसे 0, 1, 2, 3 शुरू होते हैं, एंड नेगेटिव इंडेक्सेस स्टार्ट्स फ्रॉम द लास्ट एलिमेंट. दिस वुड गो फ्रॉम -1, -2, -3, -4, राइट. अब मैं क्या कर रही हूँ, दैट स्टार्ट वैल्यू कुछ नहीं दी, स्टॉप वैल्यू कुछ नहीं दी, बट स्टेप वैल्यू मैंने दी है -1. दिस मीन्स दैट माई अरे, दैट इज अरे 1 की वैल्यू क्या है, 4, 8 and 12, ठीक है. अब वो उल्टे से प्रिंट होगा, इट वुड बी प्रिंटेड इन द रिवर्स ऑर्डर. दैट मीन्स 12, 8 and 4, दिस इज हाउ इट वुड गेट प्रिंटेड. So this is my third output. Okay, for this simple question, you can score 3 or 4 marks easily, very easily. Output के जो questions होते हैं वो मक्खन होते हैं बिल्कुल भी. लिखना तो बिल्कुल नहीं है. 3 line लिखो 3 marks ले जाओ, 3 line लिखो 3 marks ले जाओ, है ना. So this questions are really very simple if you know the concepts. Fine. Now we will move towards our next question. Okay, now comes the pandas. ठीक है, pandas picture में आ चुका है, and we are doing our third question, in which we are importing pandas as PD. Okay, then we have created one series. Now, if you are not knowing what is series and if you are not knowing the basics of panda, then you would like to watch my previously made video, which is explaining all these theoretical concepts, the link to which is given in the eye icon over here, and it is also given in the description box below. Right. Series 1 naam ka variable hai, jisme main series bana rahi hu Mumbai, Gandhinagar and Jaipur ki. Let's create one series variable. Okay, series 1 mein I'm giving Mumbai. Okay. गांधीनगर एंड लास्टली जयपुर, राइट. नाउ आई एम प्रिंटिंग द सीरीज 1, सो दिस वुड नॉट बी प्रिंटेड इन दिस मैनर, नो. तो ये प्रिंट होगा ऐसे टैबुलर फॉर्म में, ठीक है. जीरोथ इंडेक्स पे आएगा मुंबई, फर्स्ट पे आएगा गांधीनगर एंड सेकेंड पे आएगा जयपुर. ओके, सो दिस इज हाउ द आउटपुट वुड बी शोन. ये 0, 1, 2 भी आपको आउटपुट में दिखेंगे. वन मोर थिंग दैट वुड बी डिस्प्लेड ओवर हियर इज डी टाइप, दैट इज डेटा टाइप क्या है इस सीरीज 1 सीरीज का, दैट वुड बी ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट डेटा टाइप है इसका, ठीक है. देन वॉट आई एम डूइंग इज, सो दिस इज अवर फर्स्ट आउटपुट, ठीक है. Then we'll move towards our second output, जो कि है series 1.index, ठीक है. अब ये function क्या करता है, हमारे ये जो indexes हैं उसकी value change करेगा. कैसे change करेगा, 0 पे आ जाएगा महाराष्ट्र, 1 पे आ जाएगा गुजरात and 2 पे आ जाएगा राजस्थान, okay. So what will happen is ultimately our second output will be something like this, महाराष्ट्र, एंड इट वुड बी एसोसिएटेड विथ मुंबई, फिर इट वुड बी गुजरात एंड गांधीनगर, ठीक है. एंड लास्टली इट वुड बी राजस्थान एंड दिस इज जयपुर. तो पहले जो ये 0, 1, 2 आ रहे थे उसकी जगह पे मैंने अपने कस्टमाइज्ड स्टेट के नाम दे दिए. यहाँ पे इंडेक्स वैल्यू में मैंने खुद की वैल्यूज दे दी, ओके. इंस्टेड ऑफ डिफॉल्ट 0, 1, 2 मैंने यहाँ पे खुद के नेम लगा दी. फाइन, दिस इज अवर सेकेंड आउटपुट. देन अगेन इन द नेक्स्ट लाइन वी आर हैविंग प्रिंट सीरीज 1 ऑफ गुजरात. अब देखो इसे क्या प्रोनाउंस करेंगे, मैंने बोला प्रिंट
सीरीज वन ऑफ गुजरात. अब यहाँ पे जब भी स्क्वायर ब्रैकेट आता है ना, तब उसे प्रनाउंस किया जाता है ऑफ. मतलब मुझे सीरीज वन का गुजरात के साथ जो वैल्यू एसोसिएटेड है वो चाहिए. सो व्हाट वुड बी प्रिंटेड हियर इज गांधीनगर, बिकॉज गांधीनगर इज एसोसिएटेड विद द गुजरात इंडेक्स. देखो गुजरात के साथ गांधीनगर एसोसिएटेड है, राइट. सो दिस बिकम्स अवर थर्ड आउटपुट. After that, this is something interesting. What I'm doing is series 1, ठीक है, bracket में दे रही हूँ हिमाचल प्रदेश and equals to value में दे रही हूँ शिमला. So what does this means is यहाँ पे एक और element add हो जाएगा मेरी series में, ठीक है. तो जो पहले के elements है वो तो रहेंगे, महाराष्ट्र with मुंबई, गुजरात विद गांधीनगर, राजस्थान विद जयपुर, ये तीनों तो रहेंगे. एडिशनली एक और एलिमेंट ऐड हो जाएगा हिमाचल प्रदेश विद शिमला. सो दिस इज अवर फोर्थ एंड फाइनल आउटपुट. आई थिंक वी विल स्टॉप अवर क्लास ओवर हियर. प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन दैट हाउ डिड यू लाइक दिस क्लास, व्हाट आर द थिंग्स दैट यू वुड लाइक टू लर्न इन द थियोरेटिकल पोर्शन, और how I should improve this classes, right? What are the things you would like from my side? Okay, I would really like to know your suggestions and your feedbacks. And as you know, because you are here, you have to hit that thumbs up button. You have to subscribe to my channel if you are new to my channel. And thank you for watching. Bye-bye.